अच्छा दोस्तों, इस वक्त मैं शुगरान पाइन पार्क रेस्टोरेंट में आ गया हूँ। तो वीडियो बनाना तो बहुत ज़रूरी है, हालांकि बारिश भी हो रही है हल्की हल्की। तो अभी तक का नरान का गान के अलावा सबसे जो रेस्टोरेंट है मुझे मिला वो है जी पाइन पार्क रेस्टोरेंट। उसके सामने कमाल का पार्क, उसका व्यू देखें, मेरे बिहाइंड देख सकते हैं क्या कमाल का व्यू है यार, कमाल है। इट्स नेचुरल यार, कुदरती। और ये जो है ये रेस्टोरेंट है जहाँ हमने स्टे करना है। तो अभी आपको ना पार्क का सिनेमैटिक शॉट्स दिखाता हूँ, फिर अंदर जाकर रूम के भी सिनेमैटिक शॉट्स दिखाता हूँ। एक बात, अगर चैनल पे न्यू तो सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर लो यार, क्या जाए।